भी है, इसको भगाएं, दौड़ाएं, पहाड़ चढ़ाएं, ये सिर्फ जज्बात दिखाती नहीं है, ये जज्बात बनाती भी है। और ये आपकी एनर्जी सोर्स अगर वीक है, अगर आप स्टैमिना में कमजोर है, तो आप कितना वर्क आवर्स लगा लेंगे, हाउ मच चेंज कैन यू क्रिएट। सो लुक आफ्टर योर बॉडी, पे अटेंशन टू इट, यू आर व्हाट यू ईट, योर रिचुअल्स, योर बॉडी रिचुअल्स विल गो अ लॉन्ग वे इन योर लाइफ। लेट्स राइज, आज का दिन ज्यादा बड़ी जो चीज है उस पर आते हैं। दूसरी चीज क्या है? इमोशन, जरा जोर से बोले, इसमें से ई हटाएं, क्या बचा? अब आपको बॉडी वाली बात समझ आएगी, मैं बॉडी के मोशन से इमोशन क्यों कह रहा था, बिकॉज इमोशन हैज अ बॉडी कंपोनेंट टू इट। बट हे, हाउ मेनी ऑफ यू अग्री दैट पाकिस्तानीज आर इमोशनल पीपल, राइट? एक मजेदार कोर्स नजर आ जाए, फला बंदा आके आपसे वादा कर ले, कहे ये हो जाएगा, और आप सब कुछ छोड़ छाड़ के करने के लिए तैयार हो जाएंगे। हमारे मुल्क में लोग बहुत खूबसूरत चीजें भी करते हैं, लेकिन बहुत सारी इमोशनल डिसीजन मेकिंग भी करते हैं। अगर आप अपने इमोशंस के गुलाम हैं, मेरी बेइज्जती हो जाएगी, यू विल नॉट पिक अप द चैलेंज। मेरी इज्जत में कमी आ जाएगी अगर मैंने उससे बात की, यू विल नॉट गो अहेड एंड टॉक टू दैट पर्सन। आई डोंट वांट टू फेल, आई कांट फेस फेलियर, यू विल नॉट ट्राई एनीथिंग न्यू। इफ यू आर इमोशनली मेस्ड अप, आई एम नॉट लव्ड, I'm not important, you will do strange things, weird things. So your emotions, in fact, kamyabi mein kehte hai ki intelligence is one side, but emotional intelligence is the real game. Khas matches mein commentators bhi kehte hai, this is not the match of skills, this is the match of nerves. Emotions to nahi kehte, this is the match of nerves. Right? This is a match of nerves. How many of you have heard that? So life is a match of nerves. You will launch a business, sometimes it works, sometimes it doesn't. You want to go to that fellowship, you will have to go through that interview. Sometimes you pass, sometimes you don't pass. But hey, whatever happens, feet firm, back straight, breathe in deep, you will learn. And that is important. Results don't matter. But if you are learning from everything that is happening, how many of you agree that eventually to tum pahunch jaoge na? Agar tum har nakami se seekh rahe ho. Maine sales shuru ki is mulk mein, mujhse angrezi nahi boli jati thi. Ab to main bahut angrezi bolta hu. Us waqt main urdu mein baat karta tha. Angrezi ki maine ek script likhi, main wo call milata tha. Bilkul jaise shuru mein aap speech kar rahe the, koi emotion nahi tha usme. You were saying such beautiful things, but you were not feeling it. My calls were like that. Angrezi nahi aati thi. Koi phone nahi, koi meeting nahi milti thi. And there was a time ke log phone band kar dete the, to main phone uthaye rakhta tha ki yaar doston ko pata na chale ki beizzati ho gayi hai, phone rakh diya gaya, baat chalate rehna. And from that time to came a time when I could meet the ministers, I could write to the CEOs, and I could become who I was. The only thing that made a difference was not that I succeeded at every step, but that I kept going. So chalte rahe, harkat karte rahe, musalsal. Emotionally bhi, jin cheezon se dil tootta hai, bahut bhalai bhi deti hai. Unse sabak seekhe. Aate hain ahem mauzu ki taraf, mind. What is the difference between brain and mind? Mind is? Mind has emotions, okay? Actually, ये emotions होते mind में ही हैं, लेकिन समझने के लिए इनको emotional dimension को अलग कर देते हैं. But you're right, it is the emotional center is also in the mind. Brain, ladies and gentlemen, जरा phone निकालें अपना, phone पे रख के आखिरी बात करते हैं. अक्सर नौजवान घंटों phone पे लगाते हैं. तो अगर लगाते ही हैं तो अच्छे कामों पे लगा दें, तो time भी लग रहा है और आप तरक्की भी कर रहे हैं. सर कौन सा phone है आपके पास? Vivo, very nice. And what is the software? I think Android 7. Yeah. Android 7. So Vivo जो है hardware है, right? ये phone मैं physically पकड़ रहा हूँ, hardware है. क्या तुम्हारे दो कानों के बीच भी कोई hardware है? उसका fry बना सकते हैं? आप में से किसी ने भेजा fry नहीं खाया कभी? So brain is the physical, right? Android जो आपने बताया वो इसका सॉफ्टवेयर है. आपका सॉफ्टवेयर आपका माइंड है. माइंड को आप टच नहीं कर सकते, लेकिन कितने लोग मानते हैं कि गेम सारा माइंड का है बॉस?
दुनिया वैसी नहीं है जैसी है, दुनिया वैसी है जैसा आपका माइंड है। कोई बंदा कहता है प्रॉब्लम है, कोई बंदा कहता है अपॉर्चुनिटी है, कोई बंदा कहता है वी लॉस्ट इट, कोई बंदा कहता है नो यार वी लर्न दिस। सो द माइंड अमेजिंग फैकल्टी देयर। द फोर्थ वन इज हु वी ट्रूली आर, द गुड न्यूज लेडीज एंड जेंटलमैन दैट वी आर नॉट आवर माइंड्स, वी हैव अ माइंड। I'm going to say this again and I want you to breathe deep. Pehle gehri saans le, dobara sune. The good news is that we are not our minds, we have our minds. So who are we? Umair dimag nahi hai, Umair ke paas dimag hai. Ye Umair ka dimag hai. Umair wo hai jo apne dimag ko dekh sakta hai. लेकिन ज्यादातर लोग इस कैफियत पे कभी नहीं आते और जिंदगी गुजार देते हैं अनअवेयरनेस। कुछ लोग अपने माइंड को एक्सेस कर पाते हैं क्योंकि वो ये नहीं है, इसमें फंसे हुए हैं। कितने लोग फंसे रहते हैं चेन ऑफ थॉट में, मुसलसल चलती रहती है सोच, मुसलसल। रात को सोने का टाइम है आपकी सोचें चल रही है, नमाज का टाइम है आपकी सोचें चल रही है, आप डेट पे आपकी सोचें चल। माइंड breathe in deep, सांस लें। आइंदा जब आप सोचो मैं फंसे हूँ, आप सांस ट्राई कीजिएगा। It breaks the thought pattern. You enter a zone of nothingness. And let me also remind you, it is a soul here. Now I don't have enough time, but I want you to read this. पढ़े जरा क्या चार चीजें? आप इन चारों चीजों की कैपेसिटी बिल्डिंग कर सकते हैं। Yes or no? In fact, body उमेर 30 किलो ना उठा सके और उमेर 200 किलो उठा सकता है। Do you believe that possibility? यार मुझे पता है देख के तो नहीं लगता, लेकिन hypothetically, like theoretically, please, okay. So body के लिए जिम है क्या? Emotions के लिए जिम है? Yes. Think of all the people who irritate the shit out of you. आपके मसल बना रहे हैं वो लोग, जो दबाते हैं वो सिखाते हैं, जो चैलेंज करता है वो रेजिलियंस बढ़ाता है। पाकिस्तानी नौजवान दुनिया में हर जगह चल जाते हैं, क्यों? क्योंकि इतना इमोशनली टेस्टेड है, बल्कि ट्रॉमेटाइज्ड है, अब्यूज्ड है, बुलीड है, नॉट लुक्ड आफ्टर है। सो आई वॉन्ट यू टू टेक अ डीप ब्रेथ। पाकिस्तानी बॉयज एंड गर्ल्स, यू हैव डन वेल। This country has not been very kind when it comes to your emotional health, but you have done well. The mind. How many of you agree ke baas brain ki bhi capacity building, jis tarah gym hai is tarah brain ki bhi gyming hai? Yes. Aur kitne log mante hain ki classroom pasand aaye na aaye brain ke liye gym hota hai yaar. Teacher pasand aaye na aaye brain ke liye, एग्जाम टेस्टिंग होता है, लेकिन आप कितना कुछ कर जाते हैं। और शायद अगर ये तरीका ना होता तो इतने इंसान यहाँ तक ना पहुँचते। आज इंसान चॉइस वाले ज़माने में आ गया है। शायद मुस्तकबिल की यूनिवर्सिटीज़ मुख्तलिफ, बल्कि शायद ही डेफिनेटली होनी चाहिए, बट आवर माइंड्स हैव सो फार बीन जिम्ड बाय दीज एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस। हाउ मेनी ऑफ योर रीडर्स किताबें पढ़ते हैं और मानते हैं कि किताब से बड़ी अच्छी जिमिंग हो जाती है, दो नई फसलियां बन जाती हैं, फिर आप बंदों को आगे दिखाते हैं, ये देख तेरे भाई ने ये बनाई है, राइट? रीडर्स आर ऑलवेज इन दैट चैटी मोड। हाउ मेनी ऑफ यू एग्री दैट यू कैन फाइंड अ लॉट ऑफ रिसोर्सेज ऑनलाइन इन टुडेस टाइम्स? कोर्सेज, ब्लॉग्स, ग्रेट कंटेंट, लेकिन जेनेरिक नहीं कि स्क्रॉल पे आ रहा है, नहीं। मुंतखब करो, कोर्स करो, मेंटल जिमिंग और स्पिरिचुअल जिमिंग की भी बहुत सारी डायमेंशंस है, सो फाइंड देम आउट। आई वुड लाइक टू क्लोज विद थ्री क्विक थॉट्स। नंबर वन थॉट, कितने लोग पैदा हुए हुए हैं, कितने लोग मर्जी से पैदा हुए हैं? कोई ऐसा जिसने अम्मी अब्बा मुंतखब किया? ये वाला डायरी सही है, यू नो, गुड मनी, गुड कार्स, नो, डिडंट हैपन। हाउ मेनी ऑफ यू पिक द प्लेस यू वर बॉर्न? लाहौर और लंदन? लाहौर गॉड, डेफिनेटली। Yes, it just happened, right? It did. How many of you know when this is coming? You don't know? I don't know either.
But I heard a lot of people tell me, Umair, देखो एक दिन तुम मर जाओगे. वो दिन किसी को नहीं पता था. मैंने बहुत सारे जवानों को मरते हुए देखा. मेरे कजन मर गया, he passed away. फिर उसके वालिद का 10 साल बाद इंतकाल हुआ. वालिद ने ये सोच के वो काम नहीं किए कि मेरे बच्चे पहले बड़े हो जाएं फिर मैं कर लूँगा. बच्चे ने ये सोच के नहीं किए कि जब मैं बड़ा हो जाऊँगा फिर मैं कर लूँगा. मैंने अपनी ज़िंदगी ऐसे नहीं जी. और मैं आपको भी यही मशवरा दूंगा कि जो छोटा सा डैश है ना आपके पास और मेरे पास, आज आप और मैं इस डैश में मिलें और इतना सड़ा हुआ मिलें. आपकी जितनी क्लासेस हैं, जितने ग्रेड्स जो आप अचीव करने के लिए क्लासेस अटेंड करते हैं, घंटों लगते हैं, वो भी इस डैश का हिस्सा है. यस और नो? और आप सड़ रहे हैं उन क्लासों में. आपके पास एक सवाल नहीं है उस क्लास में यार. आप कोई और किताब नहीं पढ़ के आ सकते. वो टीचर स्ट्रगल कर रहे हैं तो आप माहौल नहीं बना सकते. आज के दौर में आप मुझसे बात करेंगे, मैं भी जवान रहा हूँ, आपसे 10 साल पहले कैंपस पे रहा हूँ. मैंने अपनी हर क्लास को लजीज बना दिया. जब मैं लजीज बना रहा होता था तो कुछ लड़कियां खास तौर पे मुझे देख के कह रही होती, बट दैट्स ओके, दैट्स ओके. आई नो दैट यू कैन मेक योर क्लासेस अमेजिंग एंड आई एम हियर टू टेल यू एवरी सब्जेक्ट, हर कोर्स. तुम्हें उस्ताद पसंद आए ना आए, तुम्हें उसमें अपना ग्रेड पसंद ना आए, लेकिन उस कोर्स का इस दुनिया में कोई ना कोई इस्तेमाल है. यस और नो? और तुम चाहो तो उस कोर्स का सिर्फ सेट्स पढ़ लो और सिर्फ फैक्टोरियल्स पढ़ लो और सिर्फ फला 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 टेक हल निकाल लो, या तुम चाहो तो ये पढ़ लो कि यार ये लगता कहाँ पर है, ये लगाना कैसे. कितने लोग मानते हैं कि असल पैसे ये जानने के कि लगाना कहाँ पे. So I'm going to give you example number two here. एक खातून जा रही है, गाड़ी खराब हो जाती है, बहुत कोशिश करती है, स्टार्ट नहीं होती. इतने में एक शख्स आता है, लंबे उसके बाल और बड़ा उसके हाथ में हथौड़ा, कहता है I can fix your car. तो आंटी उसको देखती है, हथौड़ा देखती है, फिर कहती है नो, I'm going to manage. खैर वो चला जाता है, काफी देर बाद वापस आता है, आंटी still struggling, कहता है आई कैन हेल्प यू स्टिल, कहती है ओके डू इट. तो कहता है बोनट खोल है, बोनट खुलवाता है, बोनट पे एक जगह देखता है और वहां पे हथौड़ा मारता है. आंटी इज शेकन एंड ही टेल्स द आंटी जाए गाड़ी स्टार्ट कर. आंटी जाके गाड़ी स्टार्ट करती है, गाड़ी स्टार्ट हो जाती है. आंटी उसको आगे कहती है थैंक यू वेरी मच, कहता है $100. तो आंटी उसको कहती है $100 तूने किया क्या है. वैसे ये बात अक्सर माँ मैं अपने काम के बारे में भी सुनता हूँ कि तुमने किया क्या था, बोला ही तो था सिर्फ. तो कहता है किया क्या है, सिर्फ तुमने हथौड़ा तो मारे. वो कहता है हथौड़ा मारने का $1 है, $99 ये जानने का है कि मारना कहाँ था. और मारना कहाँ था मेरी नजर में बगैर अच्छी तालीम के मुमकिन नहीं होता. ये दुनिया बहुत बड़ी है, इसमें कारोबार भी है, इसमें सोशल एम्पायर्स भी है, इसके अंदर आर्टिस्ट भी हैं, बेशुमार क्रिएटिव बिजनेसेस हैं. और हम ऐसी दुनिया बना रहे हैं जो कि फिजिकली नजर ही नहीं आएगी, होगी सारी मशीनों में. यार उस सब के अंदर तुम्हारे पास जो ये एक हसीन मौका है, तुम क्या करना चाहते हो, व्हाट डू यू वांट टू डू. इज इट जस्ट गोइंग टू बी कि यार मैं अगले 3 साल ये कर लूं, या तुम किसी ऐसे बीच पे काम करोगे जो कि 10-15 साल में खूबसूरत पाव बन जाएगा. मैंने तो अपने बीच में काम किया, मुझे 15 साल हो गए, मैंने एक दिन रिग्रेट नहीं किया. कभी ऐसा नहीं हुआ मेरे पास पैसे नहीं थे, और कभी ऐसा नहीं हुआ कि मेरी जो मैं चाहता था वो मैं मुमकिन नहीं बना सका. एंड आई बिलीव बोथ द थिंग्स हैव एन इक्वल पार्ट हियर. सो $100 आर फॉर नोइंग वेयर टू हिट. जब तुम अच्छी तालीम लेते हो तो तुम सिर्फ ये नहीं कहते मैं फेसबुक पेज चला लूंगा, तुम कहते हो मैं ये कैंपेन कर सकता हूँ. ट्वीट यहाँ पे भी लोग लिखते हैं और ट्वीट ओबामा के ट्विटर पे भी डाली जाती है. तुम कौन से वाले होना चाहते हो, और वो वाला यकीनन एक फिनेंस एक एजुकेशन रखता है. माय लास्ट पॉइंट, सलाहियतें मैंने शुरू में कहा था जरूर बढ़ाएं. स्किल्स मेरे लिए हर महीने का बिजनेस है, हर महीने का बिजनेस है. आप कौन से साल में हैं इस वक्त पढ़ाई के, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ, जो फोर्थ ईयर में जरा हाथ उठाए. आप ग्रेजुएट करने से पहले दो स्किल्स बना सकते हैं बड़ी आसानी से. जो थर्ड ईयर में हाथ उठाएं, आप ग्रेजुएट करने से पहले 4 स्किल्स बना सकते हैं, जरूर बनाएं. जो दूसरे साल में हाथ उठाएं,
I will challenge you with 6 skills. और जो पहले साल में हाथ उठाएं, 8 skills. और मैं तुम्हें हर स्किल पे 6 महीना दे रहा हूँ. यानी गफलत, तू सोया हुआ था, बेदारी, तुझे समझ आ गया करना है, मुझे प्रेजेंटेशन देनी है, मुझे एक सोशल मीडिया सीखना है, फला सीखना है. अनाड़ी, तुम करना शुरू हो गए, गलतियाँ कर रहे हो. और खिलाड़ी, कि अब तुम कर लेते हो और तुम्हें पता भी नहीं है तुम सही करते हो. सो यूज द टाइम टू डिवेलप अ लॉट ऑफ स्किल्स, यूज द एजुकेशन टू डिवेलप द माइंड हियर, सो दैट यू सी द वर्ल्ड बेटर एंड यू चेंज इट इन बेटर वेज. Oh, I've spoken a lot. Thank you very much, all of you. God bless you. God bless you.